गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग देख रहे हैं कोल्ड बॉन्ड। तो गाइस, आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे योयो की। तो भाई ये रहा हमारा योयो। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो भाई ये मैंने खोला और भाई ये तो हो गया रैपर। इसको तब ये रहा। चलो इसे भी खोलते हैं। ये देखो भाई, ये खोल लिया। ओ भाई, तो ओ भाई, ये है मेरा योयो। इसको भी रखो साइड में। ये है, चलो इसे खोल लें। आपको अगर जो इसे परचेज करना है तो आप फ्लिपकार्ट पे जाके परचेज कर सकते हैं। ये भाई मुझे मिला है आइवरी का। ये इसके साथ में मिली हमें डोर गई। ये तय होता है मिडिल फिंगर। अपनी मिडिल फिंगर जो है उसे ऐसे फंसा खूब खेलो। ये काफ़ी होगी 1 मीटर की। तो इसे हमें बांधना है इसमें। इसको पहले खोल लो। तो भाई ये हो गया है। अब हम इसको इसमें चलो बांधते हैं। तो भाई ये है। कुछ खड़े होके आपको दिखाता हूँ। तो भाई जो हमारा ये है, ये गिर गया था। आई थिंक आप लोगों ने देखा ना। तो हमें इसे अच्छे से फंसाना होगा। गाइस, ये हमारे पास में कुछ ऐसा। इसको हम क्या करेंगे, मुझे पता चल गया इसे कैसे फंसाना है। तो भाई इतना ही था ना। तो भाई यस, मुझे पता चल गया। ये है कि मैंने अच्छे से बांधा। हमें क्या करना है, जो ये है सबसे पहले हमें इसको ऐसे खोल के यहाँ पे लगानी है गाठी। ये लग गई गाठी। अब चलो फिर से इसको सेम तरह से रोल करते हैं। और भाई सबसे
सही बात की इसका मुझे ग्रीन कलर पसंद था तो मैंने ग्रीन ही ऑर्डर करा। ये है भाई। अब चलो ये है, इसे भाई आप लोग खूब ऊपर नीचे करो खूब ही। और भाई सबसे अच्छा तो भाई हमारा ये अब देखना, ये देखा। तो भाई इसे खेलने में बहुत मजा आता है। इसकी वीडियो तो सही से नहीं बन पा रही बट सो गाइज ये है योयो। इसका नाम योयो। आपको ऑर्डर करना है तो आप जाइए फ्लिपकार्ट पे ऑर्डर कर दीजिए, आपके घर आ जाएगा। इसकी भाई जो आवाज है ना वो मैं आप लोगों को सुना रहा हूँ। और भाई ये आयरन का है ना और काफी भारी भी है। कुछ इसमें होता है ये देखो। ये इसके साथ में मिलते हैं 4 कलर, ग्रीन, रेड, गोल्डन, ब्लू। ये और इसके पीछे कुछ स्पेल है। और भाई इस पे ये भी लिखा है कि इससे किसी को ना मारे वरना ये भी खराब हो सकता है और उसके चोट भी लग सकती है। वार्निंग में लिखा है। एक बार फिर से ट्राई कर। तो भाई ये जो हमारा है ना ये इधर उधर घूमने ही लगता है सीधे। तो भाई क्या फायदा मेरा DSLR भी टूट जाए। तो भाई ये है। तो गाइज बस इतना ही। अगर जो वीडियो पसंद है लाइक करो, चैनल पे ना सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन जरूर दबा दो ताकि मेरी कोई सी भी नई वीडियो आए आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो गाइज प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट। तो गाइज वीडियो पसंद है लाइक करो, कमेंट में ये ज़रूर बताओ भाई कि आपको ये जो हमारी वीडियो है कैसी लगी। मतलब आपको ये कैसा मैंने सही करा मंगवा के या नहीं, सही है अच्छा है कि नहीं। तो भाई चलो गाइज आज की वाली वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।